हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा के अंदर जॉब निकली हुई थी। जॉब का नाम मैं बता देता हूँ, पर्सनल असिस्टेंट करके, एलडीसी लाइब्रेरी असिस्टेंट करके। तो काफ़ी सारी पोस्ट निकली हुई थी। जिस जिस बच्चे ने इसे अप्लाई किया था तो वो परेशान थे कि भाई हम कैसे, इसके पेपर कब होंगे, कब नहीं होंगे, क्या काफ़ी सारी डिटेल मगर यूट्यूब पर अवेलेबल नहीं थी। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि पेपर की डेट कब आएगी, तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलो, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको इस वेबसाइट पे आना है। वेबसाइट पे आने के बाद आपको कहीं नहीं जाना, आपको सिंपली इस होम वाले ऑप्शन में जब आप रहते हैं तो फिर उसके बाद आपको ये पेज यहाँ से आपको डाउनलोड करना है रिक्वायरमेंट वाले ऑप्शन में जाके। ये थोड़ा इंटरनेट का कुछ इशू आ गया है, आपको ये पेज डाउनलोड कर लेना है। ये पेज में मैं बता रहा हूँ आपके जो आएगा एडमिट कार्ड, वो आएगा 20 तारीख से लेके 21 तारीख के आसपास तक आपके एडमिट कार्ड सभी के रिलीज कर दिए जाएंगे। अंत तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस इंफॉर्मेशन को आप कंप्लीट पढ़ सकते हैं।